नमस्कार दोस्तों। आज हम करेंगे सर्दी खांसी के लिए प्राणायाम। सर्दी खांसी बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। ज़्यादातर लोगों को सर्दी खांसी की दिक्कत रहती है और बहुत बार ऐसा होता है कि तमाम तरह के इलाज कराने के बावजूद सर्दी खांसी की प्रॉब्लम ठीक नहीं होती। तो इस प्राणायाम को आप करेंगे तो सर्दी खांसी की प्रॉब्लम से आप मुक्त हो जाएंगे और अगर आप इसे रेगुलर बेसिस पे करेंगे तो आपको सर्दी खांसी नहीं होगी। मैं अपना उदाहरण आपको बताता हूँ। 25 से 30 साल पहले मुझे भी बहुत ज़्यादा सर्दी होती थी। रूटीन में थोड़ा-सा भी बदलाव हुआ तो मुझे सर्दी हो जाती थी। मैं एक जगह से दूसरी जगह चला गया तो निश्चित रूप से मुझे सर्दी हो जाती थी और छींक इतनी भयानक आती थी कि नाक से खून तक आ जाता था। इसी प्राणायाम ने मेरी सर्दी की तकलीफ को ख़त्म किया है और अब ऐसा है कि मुझे सालों-साल सर्दी नहीं होती है। तो चलिए अब हम इस प्राणायाम को सीखेंगे। इस प्राणायाम को करने के लिए आपको पद्मासन, अर्ध पद्मासन या सादी पालथी में बैठ जाना है। लेफ्ट हैंड की ज्ञान मुद्रा बना लेना है। अंगूठा और पहली उंगली आपस में मिला लेना है। बाकी 3 उंगलियों को सीधा रखना है। इसे जांघ के ऊपर रख लेना है और हथेली को ऊपर की तरफ रखना है। राइट हैंड की प्रणव मुद्रा। अंगूठे के पास वाली 2 उंगलियों को आपको फोल्ड करना है। अंगूठे से दबा लेना है। बाकी 2 उंगलियों को सीधा रखना है। ये हो गई प्रणव मुद्रा। अब हाथ को इस तरह से पलटा लेना है। बहुत लोग ऐसे करते हैं, तो ऐसे नहीं करना है। आपको हाथ को इस तरह से पलटा लेना है। जब भी आपको लेफ्ट नॉस्ट्रिल बंद करना होगा तो रिंग फिंगर से बंद करेंगे। जब भी राइट बंद करना होगा तो अंगूठे से बंद करेंगे और आपको नासिका को प्रेस नहीं करना है। आपको धीरे से उंगली की टिप्स को धीरे से इस तरह से नासिका का जो कर वाला हिस्सा है वहां रखना है। तो जब धीरे से रखेंगे तो नासिका बंद हो जाती है। कर वाले हिस्से पर ही रखना है। भस्त्रिका प्राणायाम के 4 प्रकार हैं। प्रकार 1 में राइट से लेते हैं, राइट से छोड़ते हैं। प्रकार 2 में लेफ्ट से लेते हैं, लेफ्ट से छोड़ते हैं। प्रकार 3 में राइट से शुरू करते हैं, राइट से लेना शुरू करते हैं, राइट से लेते हैं, लेफ्ट से छोड़ते हैं, फिर लेफ्ट से लेते हैं, राइट से छोड़ते हैं। और प्रकार 4 में लेफ्ट से शुरू करते हैं, लेफ्ट से लेते हैं, राइट से छोड़ते हैं और राइट से लेते हैं, लेफ्ट से छोड़ते हैं। तो चलिए हम एक-एक प्रकार सीखेंगे। प्रकार 1 सबसे पहले हम सीखने वाले हैं। तो इसके लिए लेफ्ट नॉस्ट्रिल बंद कर लेना है। राइट से लेना है, राइट से छोड़ना है। तेजी से सांस लेंगे, छोड़ेंगे। इक्वल स्ट्रोक लगना चाहिए। तो जितनी सांस अंदर लेंगे उतनी सांस बाहर। एक बार मैं करके बताता हूं। ये हो गया प्रकार 1। प्रकार 2 में अब लेफ्ट से लेना है, लेफ्ट से छोड़ना है। तो राइट नॉस्ट्रिल इस तरह से बंद कर लेंगे, अंगूठे की टिप्स को इस तरह से रख लेंगे और लेफ्ट से लेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे। अब प्रकार 3 करेंगे। राइट से लेना है, लेफ्ट से छोड़ना है। फिर लेफ्ट से लेंगे, राइट से छोड़ेंगे। लेफ्ट नॉस्ट्रिल बंद कर लिया। मैं राइट से शुरुआत करने जा रहा हूं। और अंत में राइट से ही सांस छोड़ देना है। तो ये हो गया प्रकार 3। प्रकार 4 में लेफ्ट से शुरुआत करना है। लेफ्ट से लेंगे, राइट से छोड़ेंगे, फिर राइट से लेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे। राइट नॉस्ट्रिल बंद कर लिया। अब लेफ्ट से शुरू करेंगे। यदि आप एकदम नए हैं तो शुरुआत में आपको आपके लिए इतना तेजी से कर पाना संभव नहीं होगा। तो आपको धीरे-धीरे करना है। तो किस तरह से करना है मैं एक बार करके बताता हूँ।
और एक बार अभ्यास अच्छा हो गया तो फिर धीरे धीरे स्पीड बढ़ाएंगे। तो ये था प्रकार एक। प्रकार दो में भी इसी तरह से करेंगे। राइट नॉस्ट्रिल बंद कर लेंगे और धीरे धीरे करेंगे। धीरे धीरे सांस लेंगे, धीरे धीरे सांस छोड़ेंगे। और एक बार अभ्यास अच्छा हो गया तो फिर तेजी से करेंगे। तो ये था प्रकार दो। प्रकार तीन भी इसी तरह से धीरे धीरे करना है। तो लेफ्ट नॉस्ट्रिल बंद कर लिया, राइट से शुरुआत करने जा रहे हैं। इसमें राइट से लेना है, लेफ्ट से छोड़ना है, फिर लेफ्ट से लेना है, राइट से छोड़ना है। एक बार अभ्यास अच्छा हो गया तो फिर तेजी से करेंगे। और अंत में राइट से ही सांस छोड़ देंगे। इसी तरह से प्रकार चार करेंगे। लेफ्ट से शुरुआत करेंगे, राइट नॉस्ट्रिल बंद कर लेंगे, लेफ्ट से सांस लेना शुरू करेंगे। और एक बार अभ्यास अच्छा हो गया तो फिर तेजी से करेंगे। और अंत में लेफ्ट से ही सांस छोड़ देंगे। यदि आपको सर्दी खांसी की तकलीफ है तो उस दौरान आप इस प्राणायाम को करेंगे तो आपको तुरंत राहत मिल जाएगी। और यदि आपको सर्दी खांसी की तकलीफ बार बार होती है, साइनस का प्रॉब्लम है, तो आप इसे रेगुलर करेंगे। 10 मिनट तक इस प्राणायाम को करिए। यदि आप रोज 10 मिनट तक इस प्राणायाम को करते हैं तो आपको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम से पूरी तरह से मुक्ति मिल जाएगी। इस प्राणायाम में आपको एक सावधानी बरतना है। आपको बहुत जोर लगाकर नहीं करना है। इतना जोर नहीं लगाएंगे कि कानों पे प्रेशर आए। आपको शुरुआत में आराम आराम से करना है। दूसरा ये कि इसमें आपको इक्वल स्ट्रोक लगाना है। जितनी सांस भीतर लेंगे उतनी सांस बाहर छोड़ेंगे। तो उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप लाइक और शेयर जरूर कीजिए। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।